दोस्तों सैमसंग ने यहाँ आपके गैजेट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए कोरोना वायरस से लॉन्च कर दिया है अपना यूवी स्टेरिलाइजर। सैमसंग ने इसे इंडिया में किस प्राइस में लॉन्च किया है और क्या क्या फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं इसी सैमसंग यूवी स्टेरिलाइजर की। चलिए स्टार्ट करते हैं आज इसी अनबॉक्सिंग में। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोनी और स्वागत है आपका कुछ अनबॉक्सिंग चैनल में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है दोस्तों सैमसंग का यूवी स्टेरिलाइजर विथ वायरलेस चार्जिंग के साथ। यहाँ पे हम लोग डिज़ाइन फॉर सैमसंग देखने को मिल जाती है। इसी यूवी स्टेरिलाइजर बॉक्स की डिज़ाइन देखने को मिल जाती है, किस डिज़ाइन में ये यूवी स्टेरिलाइजर होने वाली है। और बैक साइड में दोस्तों इसी यूवी स्टेरिलाइजर के कुछ हाईलाइटेड फीचर लिखे मिल जाते हैं, जो कि क्लीन योर बिलोंग बाई यूवी सी लैम्प का हमें सपोर्ट देखने को मिल जाता है। किल्स अप टू 99% हार्मफुल बैक्टीरियाज, मतलब कि किसी प्रकार के बैक्टीरिया को 99% किल कर देगा आपके इसी यूवी सी लैम्प के सहायता से। वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर दोस्तों बता इसी बॉक्स कंटेंट में कुछ और हाईलाइट फीचर मिल जाते हैं इसी बॉक्स के बारे में। और यहाँ पे जो दोस्तों वारंटी है इसकी, इसी वीडियो को लास्ट में बताऊंगा कि इसकी वारंटी कितनी दी हुई है सैमसंग ने। और राइट साइड दोस्तों में इसी बॉक्स के बारे में प्राइस लिखी हुई मिल जाती है, जो कि इसकी प्राइस लिखी हुई 3999 रुपीज़ लिखी हुई है। इसी वीडियो के अंत में बताऊंगा कि सैमसंग ने इसे किस प्राइस में इंडिया में लॉन्च किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसी यूवी स्टेरिलाइजर की अनबॉक्सिंग। बॉक्स दोस्तों एक हमें बिग कार्डबोर्ड साइज में देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी ह्यूज बॉक्स हम लोग देखने को मिल जाता है इसी यूवी स्टेरिलाइजर का। तो यहाँ दोस्तों जो मेन बॉक्स हटाने पर हम लोग को यहाँ पे यूवी स्टेरिलाइजर का जो बॉक्स देखने को मिल जाता है, जिससे हम लोग को मोबाइल एंड कोरोना वायरस और बाकी तरीके के वायरस से प्रोटेक्टिव होगी। कुछ इस तरीके की डिज़ाइन भी देखने को मिलती है। इसे करते हैं साइड में देखते हैं नीचे और क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ नीचे दोस्तों हम लोग को कुछ इसी यूवी स्टेरिलाइजर की यूज़र मैनुअल गाइड देखने को मिल जाती है कि कैसे इसमें हम लोग को क्या वर्क कैसे करेगा। तो इसे करते हैं साइड दोस्तों। बॉक्स कंटेंट बस इतना ही कुछ था और यहाँ कुछ नहीं है, नीचे के साइड में कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। बॉक्स कंटेंट बस इतना ही कुछ है हम लोग देखने के लिए। तो इसे करते हैं साइड में बॉक्स को। ये है दोस्तों सैमसंग का यूवी स्टेरिलाइजर, जो कि सैमसंग ने एक लंच बॉक्स की तरह से लॉन्च किया हुआ है। और बैक साइड दोस्तों हम लोग टाइप से चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ नीचे दोस्तों सैमसंग की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है चिप साइज में। और यहाँ पे 4 सेक्शन देखने को मिल जाते हैं लगा हुआ है। और चलिए दोस्तों इसे करते हैं बॉक्स को ओपन, देखते हैं कैसे इसकी डिज़ाइन होने वाली है। तो बॉक्स ओपन करने पे दोस्तों हम लोग कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है, जहाँ पे हम लोग को एक कार्डबोर्ड सेक्शन रखा हुआ मिल जाता है, जहाँ पे केबल सिंबल बना हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग को एक केबल देखने को मिल जाता है, जो कि USB टू टाइप सी डाटा केबल के साथ ये बॉक्स में आता है। यहाँ पे हम लोग कोई एडाप्टर सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। तो इसे करते हैं साइड में। तो ये है दोस्तों सैमसंग यूवी स्टेरिलाइजर का बॉक्स, जहाँ पे हमें अंदर के साइड में वायरलेस चार्जर लिखा हुआ मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें हम लोग वायरलेस चार्जर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे दोनों साइड में दोस्तों हम लोग को यूवीसी लैम्प देखने को मिल जाता है, जो कि दोनों साइड में प्रोटेक्टिव एक ग्लास सेट्स में यूवीसी लैम्प देखने को मिलती है, जो कि दोनों साइड से बैक्टीरिया को किल्स करने के लिए मदद करेंगे। तो देखते हैं दोस्तों इसे पावर कनेक्ट करके कैसा ये वर्क करता है। कि यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, जो कि इसी यूवी स्टेरिलाइजर को ऑन करेगा। तो यहाँ पे जो बटन के सेक्शन, जैसे यहाँ प्रेस करने पे हम लोग को एक ग्रीन लाइट देखने को मिल जाती है, जो कि इसी बॉक्स को सैनिटाइज करने के लिए स्टार्ट करता है। हल्का से ओपन करके मैं आपको दिखा सकता हूँ इसमें कि कैसे इसकी लाइटिंग इफेक्ट देखने को मिलती है। इसे बॉक्स को हल्का से ओपन करने में हम लोग देख सकते हैं कि कैसा इसका ये यूवी सी लैम्प वर्क करता है। हल्का सा ब्लू इफेक्ट में हम लोग को यहाँ पर एक सी लैम्प की रोशनी देखने को मिल जाती है, जिससे ये बैक्टीरिया को किल करेगा, यही यूवी सी लैम्प। और इसे पूरी तरीके से ओपन करने पर क्लोज हो जाएगा, जो कि यहाँ पे ये बॉक्स बंद होने पे ही वर्क करता है बैक्टीरिया को किल करने में। तो देखते हैं दोस्तों इसे बंद करने पे ये वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है कि केवल ऑन करने पे इसमें वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करती है। तो इसे करती है हमने ओपन। तो ओपन करने पे दोस्तों मेरे पास एक वायरलेस एयरपॉड है, जिसे लगा के हम लोग देखते हैं कि ये कैसा वायरलेस चार्ज करता है। तो दोस्तों ये वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट जरूर करता है दोस्तों ये, क्योंकि वायरलेस एयरपॉड है, जो कि यहाँ पे हम लोग यहाँ पर रखते ही दोस्तों ऊपर साइड भी दोस्तों इसमें वायरलेस इफेक्ट प्रोवाइड कर लेता है, जैसे ही देखते हैं आप। तो दोस्तों यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। इसमें हम लोग को वायरलेस गैजेट्स चार्जिंग करने के ऑप्शन प्लस इसे सैनिटाइज करने के दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर इसे हम यहाँ बंद करके और इसे बटन को ऑन कर देंगे तो यहाँ पे ये हम लोग का गैजेट सैनिटाइज हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैं अपना एक फ़ोन रखता हूँ जो कि वायरलेस नहीं है, इसे देखते हैं कि ये क्या ये गैजेट इसे चार्ज कर पाता है। तो नहीं दोस्तों, इसमें किसी प्रकार की मूवमेंट नहीं देखने को मिल जाती है हम लोग को इसमें चार्जिंग के लिए, जो कि यहाँ पे रखते ही दोस्तों यहाँ पे किसी प्रकार की लाइट नोटिफिकेशन हम लोग को देखने को नहीं मिलता है। वायरलेस चार्जिंग फ़ोन नहीं है, इसमें केवल वायरलेस चार्जिंग फ़ोन ही चार्ज होगा। तो यहाँ पे जैसे मैं रखता हूँ दोस्तों अपना वायरलेस एयरपॉड, और यहाँ पे दोस्तों हम लोग को एक लाइट नोटिफिकेशन देखने को मिल जाती है, जिससे पता चलता है कि हम लोग के गैजेट्स यहाँ पे चार्ज हो रही है। तो ये हाँ हो गया दोस्तों स्टार्ट हम लोग का ये सैनिटाइजिंग प्रोसेस। इसमें हम लोग किसी प्रकार के गैजेट्स या किसी प्रकार के रुमाल या कुछ भी रख के हम लोग इसे सैनिटाइज कर सकते हैं।
की। तो दोस्तों यहाँ पे जो यूवी स्टेरिलाइजर ये हम लोग को देखने को मिलता है, इसमें हम लोग को 10 वाट की वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिला, जो कि 6 मंथ की वारंटी के साथ ये यूवी स्टेरिलाइजर आता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें हम लोग को 6 मंथ की वारंटी देखने को मिल जाती है। और ये दोस्तों जो यूवी स्टेरिलाइजर है, जो कि अपने सभी बैक्टीरिया को 99% किल करता है। उसमें ड्यूरेशन जो टाइम है, जैसे ही भी आप इसे पावर ऑन करेंगे तो इसमें कुल 10 मिनट का टाइम लगेगा इसे पूरी तरीके से बैक्टीरिया को किल करने में 99%, जो कि सैमसंग ने इसे कमिटमेंट किया हुआ है कि 99% बैक्टीरिया इससे किल हो जाएंगे यूवीसी लैंप की हेल्प से, जो कि अच्छी बात है दोस्तों। ये हम लोग की प्राइस है दोस्तों 3000 रुपीज़ में सैमसंग ने इसे लॉन्च किया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी डील सैमसंग ने लॉन्च किया हुआ है। पर यहाँ पे प्राइस थोड़ी सी 3000 रुपये हम लोग को जेब से जा सकती है, क्योंकि हम लोग को गैजेट्स अगर प्रोटेक्ट करना है अपनी कोरोना से, तो हम लोग को ये यूवी स्टेरिलाइजर की प्रोटेक्शन लेनी पड़ सकती है। और उसके अलावा दोस्तों अगर आप चाहें तो स्प्रे की सहायता से भी अपने गैजेट्स को क्लीन कर सकते हैं, पर उसके लिए आपके रिस्क हो सकती है कि अगर लिक्विड वो एलसीडी में चली गई या माइक में चली गई तो उससे आपकी मोबाइल को डैमेज भी हो सकता है। तो ये है दोस्तों छोटी सी अनबॉक्सिंग इसी यूवी स्टेरिलाइजर की। उम्मीद है वीडियो को अच्छी लगी। वीडियो को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नया है चैनल सब्सक्राइब कर लिया और बेल आइकन घंटी दबा दें ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जय हिंद, वंदे मातरम।